मैं देख रहा हूँ कि आप हर वक्त पढ़ने में मसरूफ रहते हैं। पैगंबर अकरम ने फरमाया है कि इल्म मुसलमानों की दौलत है, जहाँ मिले फौरन समेट लो। हुजूर को मदीना में इस्लामी रियासत कायम करने के वक्त बहुत सी मुश्किलात झेलनी पड़ी। तुम्हें मंजिल मकसूद तक पहुँचने के लिए साहिब लियाकत और साहिब बसीरत लोग चाहिए। अपनी सरदारी में अदल शामिल रखना, वरना तेज हवाएं तुम्हारे लगाए दरख्त को उखाड़ फेंकेंगी। अपनी जड़ों को जमीन में दूर तक फैलने दो, ताकि कोई भी आंधी उस शजर को नुकसान न पहुंचा सके। परवरदिगार मुझे मेरे मकसद और बसीरत में बरकत अता फरमाए, ताकि सरदारी का वकार कायम रख सकूं मैं। आमीन। आमीन। Manız düşüncemiz hüsnü zandır. Bak istediğin güçle saldır. Biz Rabbe müptelayız. İşimde Allah, dilimde